आपने देखा होगा कि एक गलत आदत की वजह से आपको बार बार कष्ट होता है, लेकिन तब भी आप उस आदत को बार बार करते हैं। इस चीज़ का क्या कारण है? इसका कारण ये है कि हमारा अपने मन पे कंट्रोल नहीं है। आपका मन आपको जिस तरफ प्रेरित करता है, आप वही कार्य करते हैं। आपने देखा होगा कि किसी व्यक्ति को अगर क्रोध आता है तो उसकी मन की गतिविधियाँ किस तरीके से बदलती हैं। उसकी सांसों की गति में परिवर्तन होने लगता है। क्रिया योग में कहा जाता है कि अगर हमने अपनी सांसों को कंट्रोल में कर लिया तो हमने अपने मन को कंट्रोल में कर लिया। इसीलिए योग में कुछ ऐसे महत्वपूर्ण अभ्यास हैं, ऐसी क्रियाएं हैं जिनके द्वारा हम अपने मन को कंट्रोल में कर सकते हैं। हमारा अपने विचारों पे कंट्रोल हो सकता है। इन क्रियाओं के द्वारा हम अपनी सांसों को कंट्रोल में कर सकते हैं, जिसके द्वारा हम अपने मन को कंट्रोल में कर सकते हैं। तो जो उज्जयी प्राणायाम है वो हमारी सांसों को कंट्रोल में लाने के लिए बहुत अच्छा प्राणायाम है। हेलो ब्यूटीफुल सोल्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल स्पिरिचुअल स्प्रूस में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं उज्जयी प्राणायाम। तो उज्जयी प्राणायाम का क्या अर्थ है? उज्जयी प्राणायाम का अर्थ है विजय प्राप्त करना। और विजय किस पे प्राप्त करना? अपने आप पर विजय प्राप्त करना। यदि मनुष्य स्वयं पर विजय प्राप्त कर ले तो संसार पर विजय प्राप्त कर लेता है। आइए अब देखते हैं उज्जयी प्राणायाम के और क्या क्या फायदे हैं। उज्जयी प्राणायाम से आप अपने खर्राटों पे कंट्रोल कर सकते हैं। जिन लोगों को टेंशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होता है, जैसे हाई बीपी, माइग्रेन, थायराइड, ऐसे कोई भी प्रॉब्लम्स हैं, तो वो उज्जयी प्राणायाम से ठीक हो जाते हैं। उज्जयी प्राणायाम आपके मन को बहुत शांत करता है। मेडिटेशन और ध्यान के लिए ये प्राणायाम अति उपयोगी है। प्राणायाम उन सभी के लिए बहुत लाभदायक है जिन्हें सांस लेने की प्रॉब्लम हो। तो अगर आपको एस्थमा जैसी प्रॉब्लम है तो ये आपके लिए बहुत उपयोगी है। आपको खांसी होती है, बलगम बनता है, तो उज्जयी प्राणायाम आपके लिए बहुत लाभदायक है। अगर आप नियमित रूप से उज्जयी का प्रैक्टिस करें तो आपको बहुत लाभ होगा। आइए अब देखते हैं उज्जयी प्राणायाम को करना कैसे है। पहले हम बेसिक उज्जयी प्राणायाम सीखेंगे। तो इसके लिए जो आपका गला होता है, आपके गले का यूज़ किया जाता है। सारा फोकस हमारा गले पे होता है। और कई वीडियोस में दिखाया जाता है कि उज्जयी करते हुए एक बहुत ज़ोर का साउंड आता है, तो वो साउंड माइक की वजह से हो सकता है। इसलिए आपको उज्जयी करते हुए साउंड के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है कि बहुत ज़ोर का साउंड आए, ऐसा आपको नहीं समझना है। आपको जो है अपने मन को शांत रखना है। सुखासन में, सिद्धासन में आप बैठ सकते हैं। रीढ़ की हड्डी को आपको सीधा रखना है। आप अपने दोनों हाथों को चिन्ह मुद्रा में ले आइए। उज्जयी करते हुए आइए देखते हैं सांस कैसे लेते हैं। तो उज्जयी करते हुए हम अपना सारा ध्यान अपने गले पर रखते हैं। हम लंबी सांस लेते हैं और जब सांस छोड़ते हैं तो दोनों टाइम हमारा गले पे ध्यान होता है। जब आप अपना सारा ध्यान अपने गले पे ले आते हैं तो आपको ऑटोमेटिकली ऐसा लगेगा कि आपका जो गला है वो थोड़ा सा सिकुड़ गया है, सारा ध्यान थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट हो गया है। और जो सांस है वो आपके गले से ही जा रही है और गले से ही आ रही है। इसे करने के लिए आप अपनी चारों उंगलियों को गले पर रखिए, जैसे मैंने रखा है। अब हम नाक से धीरे धीरे अंदर सांस लेंगे। अपने गले की नली को थोड़ा सा सिकोड़ लेंगे। ये हाथों का जो प्रेशर है, इससे गले की नली थोड़ी सी सिकुड़ी हुई है, अंदर को है। और जब हम सांस ले रहे हैं तो सांस आपको गले से जाते हुए घर्षण के साथ फील होती है। घर्षण यानी कि जो आपका फ्रिक्शन हो रहा है आपके विंड पाइप और हवा के साथ, वो फ्रिक्शन को महसूस कीजिए। तो ऐसे ही आप सामने देखिए और धीरे से सांस अंदर लीजिए और हाथों का प्रेशर अपने गले पे रखिए। और नॉर्मल बाहर छोड़ दीजिए। अभी हम सिर्फ सांस को अंदर लेना सीख रहे हैं। अब आप फिर से ट्राई कीजिए। ये जो गला है इसे टाइट कीजिए। आप मेरे गले को देख सकते हैं किस तरीके से अंदर सिकुड़ रहा है।
आंखें चाहे तो बंद कर लीजिए और गले को टाइट रख के हल्के हल्के गले से सांस लीजिए। बिल्कुल सही। अब सांस को बाहर कैसे निकालना है, इसके लिए हम देखते हैं क्या करना है। इसके लिए आपको एक छोटा सा तरीका बताती हूँ। जैसे हम बचपन में कभी विक्स की गोली खाते थे, तो उसके बाद एक ठंडी हवा या मेंथॉल खाने के बाद एक ठंडी हवा आपके मुंह से आती है, तो आपको वही एक्शन को करना है। तो अपना हाथ सामने रखना है मुंह के, जैसे मैं कर रही हूँ, और सांस अंदर से बाहर फेंकनी है। तो आप देख रहे हैं कि सिर्फ हवा आपके मुंह से निकल रही है। हिसिंग साउंड आपको निकालनी है। सांस लेने के बाद आपको इस तरीके से सांस को बाहर छोड़ना है। अब यही आवाज मुंह बंद करके निकालनी है। अब जैसे ही आप ये करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि थ्रोट से हवा निकल रही है और एक हिसिंग साउंड आ रही है, और एक हिसिंग साउंड जो बाहर निकलती है, इसी वजह से इसे ओशन ब्रेथ भी कहा जाता है। एक बार और मुंह बंद करके ट्राई करते हैं। यही होती है उज्जयी ब्रेथ। तो इसी तरीके से हम सांस को बाहर निकालेंगे। सांस लेते हुए हमें गले में घर्षण महसूस करना है, और सेम चीज़ ही हमें हवा को बाहर निकालते हुए करना है। सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें यही है कि सांस को बाहर कैसे निकालना है, वही सबसे इम्पॉर्टेंट है। आइए अब इस मुद्रा का, इस प्राणायाम का अभ्यास हाथ में करते हैं। सबसे पहले आप सिद्धासन, सरलासन, किसी भी आसन में बैठ जाइए। सहज भाव रखिए। चिन्ह मुद्रा या ध्यान मुद्रा लगा लीजिए। बैक आपकी सीधी होनी चाहिए। सामने की ओर देखिए। आंखें बंद कर लीजिए। आंखों को बंद रखिए और सारा ध्यान अपना थर्ड आई पे रखिए। और एक चीज़ और करिए कि आपका जो जीभ है उसे घुमा के तालू से टच कर लीजिए। सामने देखिए, आंखें बंद कीजिए और धीरे धीरे गहरी सांस लीजिए नाक से, और गले को थोड़ा सा सिकोड़ के रखिए। वो घर्षण आपको महसूस होना चाहिए। आवाज कैसे निकल रही है, इस चीज़ पे आपको ध्यान नहीं देना है। बस आपको उस घर्षण को महसूस करना है जो गले में हो रहा है सांसों की वजह से, और उसके साथ ही गहरी सांस लीजिए। शुरू में ऐसा भी होता है कि बहुत छोटी सांस आपको आती है, लेकिन धीरे धीरे प्रैक्टिस के साथ, अभ्यास के साथ आपका सांस की गहराई, सांस का डेप्थ, सांस की गहराई बहुत ज़्यादा हो जाती है। अवधि बढ़ जाएगी सांस लेने की। इन्हीं चीज़ों पे हम काम करते हैं कि जितनी सांस गहरी होगी, जितनी सांस लंबी होगी, हमारे शरीर और अध्यात्म के लिए उतना ही अच्छा है। धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उज्जाई प्राणायाम का लाभ उठा सकें।